कैसे हो आप लोग। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ड्रम स्टिक के सूप। इसका तैयारी कर लेते हैं हम। कुकर में ड्रम स्टिक डाल के और इसका अंदर 1 गिलास पानी डालेंगे और एक छोटे साइज़ का प्याज है वो डालेंगे और इसको 2 सीटी लगने तक पका लेंगे और इसका पल्प निकाल के रखेंगे। अभी ड्रम स्टिक का पल्प निकल गया है। अभी मैं बनाने जा रही हूँ। सामान मंगवाइए। अभी कढ़ाई में हम आधा चम्मच घी डालेंगे। अभी इसका अंदर लहसुन छोटे छोटे टुकड़ों में कट किए हुए, अदरक वो भी छोटे पीस में कट किए हुए हैं, बारीक कटे हुए हरी मिर्च, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। अभी इसका अंदर ही ये ड्रम स्टिक का पल्प डालना है। काली मिर्च पाउडर, थोड़े से सॉल्ट स्वाद के अनुसार, और इसे पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। अगर आपको थिकनेस चाहिए थोड़ा तो आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं इसका अंदर, ज़रूरी नहीं है, पर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। ड्रम स्टिक का सूप बहुत ही अच्छा रहता है हेल्थ के लिए। खांसी सर्दी कफ है उसके लिए तो बहुत ही अच्छा है। बच्चे ड्रम स्टिक खाना नहीं चाहते हैं, लेकिन हेल्थ के लिए अच्छा है। आप सूप बना के आप खुद पीजिए और बच्चों को भी दीजिए। बस 5 मिनट में रेडी हो जाता है ये। थोड़े से धनिया पत्ते डाल दीजिए। अभी इसमें थोड़ा नींबू का जूस डालेंगे इसमें। फ्रेंड्स देखिए कितना अच्छा, देखने में भी बहुत अच्छा दिख रहा है और आप ये बना के पीजिए। बहुत, मुझे उम्मीद है कि आपको भी अच्छा लगेगा। यम्मी।